जी दोस्त हजरात, आप ये फिनिशिंग चेक कर सकते हैं जी कफ़ की। ये देखें चकपटी पर 7 जगह किस तरह बराबर आई है हर चीज़, ये देख सकते हैं। यहाँ पे कोना नहीं बना। अक्सर वीडियो में देखता हूँ टेलर हजरात के कोने बने होते हैं, पर ये देख सकते हैं कितनी नफासत के साथ ये चीज़ आई है। और यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि कोई कोना नहीं बना हुआ, बिल्कुल नफासत के साथ जो है ना कफ़ की साइड आई हुई है। अगर जिस भाई का यहाँ पे अगर कोना बनता है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएं, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है ना उसका भी मैं आपको वीडियो शेयर करूँगा। बाकी इसकी आप चेक कर सकते हैं, लोग कितनी क्लियर आ रही है, बिल्कुल कोई कोना नहीं बना, बिल्कुल नफासत के साथ आ रही है।